नमस्कार दोस्तों जाड़े का मौसम आ गया है। ऐसे में जुकाम का होना आम बात है। हालांकि दोस्तों जुकाम कोई गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन देखा जाए तो इस बीमारी में दवाइयों का असर भी बहुत कम होता है। ऐसे में हमें दोस्तों देसी घरेलू नुस्खों का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि घरेलू नुस्खा ही है जो हमें सर्दी जुकाम से कुछ ही मिनटों में छुटकारा दिला सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताऊंगा, जिसको इस्तेमाल करके आप सर्दी जुकाम से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर 1 दोस्तों, जुकाम को दूर करने का पहला नुस्खा है अदरक। आप अदरक को छोटे छोटे टुकड़े करके उसमें नमक लगाकर दिन में 4 से 5 बार चबाएं। ऐसा करने से गले और नाक में जमे जुकाम बाहर निकल जाएंगे। नंबर 2 तुलसी की 5 पत्तियां, 2 लौंग, एक छोटी गांठ अदरक और 4 काली मिर्च, सबको पीसकर आप 1 कप पानी में गैस पर चढ़ा दें। जब पानी जलकर आधा रह जाए तो छान कर उसमें जरा सा गुड़ मिलाकर गरम गरम सेवन करें। इसको सेवन करने से गले, नाक और सीने पर जमे कफ छंटकर बाहर निकल जाएंगे। नंबर 3 आप 1 गिलास गाय के दूध में 1 चम्मच पीसी हुई हल्दी और थोड़ी सी चीनी मिलाकर सेवन करें। इससे जुकाम ठीक हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों कुछ आवश्यक सावधानियां जिनको आप ध्यान में रखेंगे तो आप सर्दी जुकाम से बहुत जल्द छुटकारा पा सकते हैं। जैसे जुकाम होने पर ठंडी चीजों का सेवन ना करें, ठंडे पानी से स्नान ना करें, स्नान करने के लिए गर्म पानी का इस्तेमाल करें, खाना खाने से पहले अपने हाथों को अवश्य धुलें, पैर के तलवे में सरसों तेल को गर्म करके मालिश करें और जाड़े का मौसम में स्वेटर अवश्य पहने। बस इतना ही। इसी के साथ आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपके जीवन में काफ़ी लाभदायक हो। अगर आपका कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और जिनको ज़रूरत है उन्हें ये वीडियो शेयर कीजिए। अगर आप और भी ऐसी आयुर्वेदिक वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, वंदे मातरम।